हेलो फ्रेंड्स, ये अगेव का प्लांट मेरा आप देख सकते हैं। इस तरीके से पॉइंटेड टिप्स को कवर करने के लिए मैं थर्माकोल के बॉल्स का यूज़ करने जा रही हूँ। टिप्स बहुत पॉइंटेड होते हैं स्पाइंस इसके, जो आपको कभी भी चुभ जाते हैं। इस तरीके से आप उनको थर्माकोल बॉल्स लगा करके कवर कर देंगे अगर, तो वो आपको हार्म नहीं पहुँचाएंगे और बहुत ही ज़्यादा सुंदर वो प्लांट आपका लगने लगेगा। आप देख सकते हैं मैं थर्माकोल बॉल्स को यूज़ करके इसकी सारी टिप्स पर लगा रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स।